सबसे पहले ये जो वायरलेस फिटल डॉपलर है, यहाँ पे टच बटन्स दिए हुए हैं, यहाँ से प्रेस करके रखना है इसको, ऑन ऑफ को, फिर डिवाइस स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद में ये जो है वो वॉल्यूम मैक्सिमम 8 तक जाएगा, और यहाँ से वॉल्यूम डाउन कर सकते हैं, यहाँ से अप कर सकते हैं। उसके बाद में ये प्रोब है, यहाँ से ऑन हो जाएगा ऑन ऑफ स्विच से। फिर डिवाइस को ये प्रोब से कनेक्ट करने के लिए ये अप एंड डाउन की एक साथ में दबा के रखना है। फिर यहाँ पे ये हॉटस्पॉट आइकॉन शो करेगा। उसके बाद में यह सेटिंग की है उसको 3 सेकंड तक प्रेस करके रखना है। फिर यहाँ पे जैसे 2 मेगाहर्ट्ज शो करे, उसके बाद में ये जो डिवाइस है वो कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में आप ऐसे यूज़ कर सकोगे उसको। और डिवाइस सेटिंग में जाने के लिए यहाँ पे सेटिंग आइकन है, यहाँ पे प्रेस करके रखेंगे तो अंदर सेटिंग ओपन होगा, जिसमें ये कैलेंडर डेट एंड टाइम सेटिंग है। अब कोई भी सेटिंग आपको चेंज करना है तो सेटिंग आइकॉन को 1 2 3 3 टाइम्स यूज़ का 3 टाइम्स पुश करना है। उसके बाद में सेटिंग में आप एंटर हो जाएंगे। फिर आप यहाँ से जो भी सेटिंग चाहे वो चेंज कर सकते हो, और उसी सेटिंग को सेव करने के लिए फिर उसको सेटिंग आइकन पे 3 सेकंड प्रेस करके रखना है।